खोड़ीबाड़ी में प्रतिबंधित कप सिरप के साथ मां बेटी गिरफ्तार। प्रतिबंधित कप सिरप की तस्करी करने से पहले मां बेटी को गिरफ्तार किया गया है। बताया गया है कि शुक्रवार को गुप्त सूत्रों से मिली सूचना के आधार पर एसओजी और खोड़ीबाड़ी थाने की पुलिस ने खोड़ीबाड़ी के शिबू जोत इलाके में संयुक्त अभियान चलाकर 2 महिलाओं को गिरफ्तार किया। उनकी तलाशी लेने पर उनके पास से 115 बोतल प्रतिबंधित कप सिरप बरामद किया गया। उसके बाद दोनों को गिरफ्तार कर लिया गया। आरोपी महिलाओं के नाम 60 वर्षीय नूरुन बेगम और 43 वर्षीय खवसारी बेगम है। ये दोनों गंडगोल जोत इलाके की रहने वाली है। दोनों रिश्ते में मां बेटी है। आज आरोपी महिलाओं को सिलीगुड़ी अदालत में पेश किया गया है। खोड़ीबाड़ी पुलिस पूरे मामले की जांच कर रही है।